दोस्तों सत्यनारायण मार्केट आया हुआ है। संडे मार्केट यो lo putula. Okso lang natin di biar go suster. Ano ka na ba do ka ido? No no. Kojan tulung lah tu be. Do ka ini. Aja andar lah tu andar andar. तो काका जितना के संडे मार्केट आया हुआ है। ये देखो बेटी देखो नमक आता ये बेटी ऐसे ऊपर नहीं है दोस्तों। हेलो ना ये कितने अरे एक मिनट ये बेटी ऊपर ही नहीं दोस्तों, सबको लेने के लिए कर रहा है। ये कितने ऊपर नहीं दोस्तों, ये लड़की जो क्या बेटी उसको ले लिया। माए माए बोल के दुनिया भर का घर में फिर खिलौना है, उसको ले लिया। माए माए बोल के उसको खुशी से ले रहे हैं। दुनिया भर का है घर में ये वाला। यहाँ पर फिर हम लोग आप लोग को शॉर्ट दिखा रहा है दोस्तों, सबको नहीं दिखा सकता है क्योंकि ऐसे भीड़ भाड़ है ना मार्केट में। वीडियो बनाने के लिए भी अजीब लग जाता है, इसलिए यहाँ में फिर हम लोग मछली लेने आया है। यहाँ में बेटी के लिए भी मछली लिया है, जिंदा वाला एक तो। दोस्तों हम लोग देखिए संडे मार्केट होके आया है, अभी घर में पहुंच गया है संडे मार्केट। ये टी कप है दोस्तों, ये देखिए इस तरह है ये वाला। ये देखिए ना बहुत सुंदर सा 250 कितना बोला था? 400 बोला तो 250 लिया है। ये देखो एप्पल भी कम हो गया। एप्पल भी कम हो गया दोस्तों, ये देखिए ना अच्छा वाला एप्पल है। पहले 400 बोलता था, अभी 150 हो गया। ये मूली किलो 50 रुपीज़, और भिंडी भी 50 रुपीज़ है होगा। भिंडी और ये नहीं मंगोमाई तो देखिए नहीं रारो, हम लोग इसको रारो पत्ता कहते हैं। इतना बड़ा वाला ये सच 150 है क्या? 150 बाप रे इतना ज़्यादा है। ये तो हम लोग का बाजार में ये 200 का आएगा। ये तो 150 का आएगा ये वाला 50 रुपीज़। आज बहुत सेटिस्फाइड है दोस्तों, मार्केटिंग किया है सब्जी में। तो यहाँ में भी ऐसे 40-50 है। ये वाला भी देखिए ना, बेम्बू शेट पता नहीं कितना है, हम गिना भी नहीं है। देखो तो अब 1560 नहीं क्या ज़्यादा है? 300 का। हाँ 300 का लिया था उसको।
ये पीस है। ये मछली कोलकाता को यहाँ में 200 रुपया, हवा में हमको 250 बोल रहा था ना, तो फिर हम रिटर्न करके 200 रुपया का ये वाला छोटा वाला टोमेटो जो 50। टमाटो 50, प्याज कितना था? प्याज में 35। ये पपी का कपड़ा और ये बेटी का हाथ गंदा हो गया, नहीं खोल सकते हम लोग, खोल तो करेंगे। तो देखिए ये वाला पेंट अभी ठंडा दिन आ रहा है, तो हम का करें जो ना, सब अमीर लोग ऊँची ऊँची बिल्डिंग बना के हम लोग यहाँ में दफना के रखा जैसा ऐसा घर में भी, इसलिए बहुत ठंडा, अभी से बहुत ठंडा हो रहा है। ये सॉक्स 2 का 50। ओके ये जुड़ा के नहीं होता। यहाँ भी है। ये एक ये जो यहाँ ऐसे लग गया बेटी का, ये का नया का, ये जो बिटू में 200, ये 300 वाला कपड़ा हमको 90 रुपीज़ करके दिया, शर्ट वाला। हाँ उमा ओके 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 ओके, इतना अच्छा वाला दिखे ना, कपड़ा भी बहुत अच्छा है। अच्छा से करने देता है, बेटी हमको बुला रहा है, देखो ना ये देखिए, ये उसको ऐसे खिलौना, ये खिलौना लेके हमको दोस्तों मछली है तो उसको साफ करने जा रही है, इस तरह से हमको तोकने जा रहा था। ये लोग तोकने के लिए हमको मालूम भी नहीं था ना, हम तो इतना लेता भी नहीं है, तो इसलिए हमको 200 बोला है, 250 बोला है। तो यहाँ पे हम बेटी के लिए जिंदा वाला, देखिए बेटी पीस बोलते ही रहता है, बेटी के लिए जिंदा वाला पीस लेके ये भी बोतल उस दिन दुना था ना, बोतल नहीं मिला था, गया नेक्स्ट गया सैटरडे को संडे को, तो लोग बोतल नहीं मिल के हम लोग आज बोतल घर से लेके आए हैं बेटी के लिए एक जिंदा। ये फ्री में दिया अंकल जो ना, फ्री में दिया अंकल जो साफ कर रहा है जो। अगर आप वीडियो में बने रहिए दोस्तों, मेरा प्यारे दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बॉयल बाद में पीस को डाल देंगे, यहाँ पे फ्राई कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम पार्टी कर दिया है, यहाँ पे हम मसाला पत्ता और मिर्चा डाल दिया, यहाँ पे अभी हम पीस डाल देंगे। यहाँ में पीस बॉईल बनाने जा रहे हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं। को अच्छा से उबलने देना है अभी। Mommy? Where's fish? At the home. Why? Mommy? Why? It's why? Try. Okay. Thank you. TV bone tadi ko TV bone. Mga TV pun tayo kali. TV is bone. Mana? Look, jag har med. Đâu mà. Fish eating.